हेलो दोस्तों, आज का हमारा मिशन है किल 20 एनिमीज इन पोचिंग की विद एसोल्ट राइफल। इसको कैसे कंप्लीट करेंगे? तो सबसे पहले हम सिंगल मैच चालू कर लेते हैं। Through the highways till my shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll और देख सकते हैं मैं कोचिंग की में जंप कर दिया हूँ। अभी गन ढूंढते हैं, कोई गन मिलता है क्या। एक शॉर्ट गन मिल गया है। शॉर्ट गन से तो मिशन कंप्लीट होने वाला नहीं है, हमें दूसरा गन ढूंढना पड़ेगा। स्कार लेकेम M4 M60 यही सब ढूंढना पड़ेगा, यही सब गन। चलो देखते हैं फिर मिलता है क्या कोई गन। और देख सकते हो AKM मिल गया है, VSS भी मिला है। AKM से मारना है हम लोग को, VSS से तो कंप्लीट नहीं होएगा, AKM से होएगा। बंदे ढूंढ के AKM से मारना है। और देख सकते हैं एक बंदा इधर लेटा है, इसको मारते पहले। एक तो मरा। एक बंदा इधर भाग के जा रहा है, छोटे घर के अंदर चला गया। हम लोग को गन से मारना है, ग्रेनेड से नहीं होएगा। उसको निकलने दो फिर मारते। ये निकला, इसको भी मार देते, ये भी खत्म। तो 2 किल हो गया। एक तो शॉर्ट गन से किए थे, उसको उससे तो नहीं होएगा मिशन कंप्लीट। एक बंदा इधर था, इसको मार दिया मैं, ये भी खत्म हो गया। हम लोग का 3 किल कंप्लीट हो गया। कोचिंग की में सर्कल नहीं बना, आगे बन गया, ब्लू जोन आ गया, इसलिए हम लोग का मिशन अभी नहीं कंप्लीट हो पाएगा। और देख सकते हो मैं एकदम लास्ट में आ गया हूँ, देखते हैं क्या होता है लास्ट में। echoing around these walls, fighting to create a song.
till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. अभी देख सकते हो पूरा सर्कल ख़त्म होने वाला है, पूरा सर्कल ख़त्म हो गया। तो एक बंदा इधर है, इसको मारते हैं, ये मुझे ही मार दिया। चलो देखते हैं हमारा कितना किल हुआ। हम लोग AKM से 3 किल किए थे, हमारा 3 किल हुआ कि नहीं हुआ, AKM से काम कर रहा है या नहीं काम कर रहा है। We'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. और देख सकते हैं 3 किल हो गया, हम लोग को 20 किल करना है।